अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली रास्ता। मैं हूं आपकी होस्ट फजर चौधरी। आइए नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। पंजाब हुकूमत के सोलराइजेशन मंसूबे से मुतालिक बड़ी पेशरफ्त, मुफ्त सोलर देने का वर्किंग प्लान मुकम्मल कर लिया गया। तफसीलन सोलराइजेशन स्कीम के तहत पहले मरहले पायलट प्रोजेक्ट पर अमल दरामद का फैसला किया गया। वज़ीर आला पंजाब ने सोलराइजेशन के पायलट प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी। सूबे के 200 यूनिट तक के सार्फिन को मुफ्त सोलर देने के लिए पायलट प्रोजेक्ट मुरतब कर लिया गया। स्कूल टीचर्स ऑनलाइन ट्रांसफर्स अब तक 20,000 से ज़ायद ऑनलाइन दरख्वास्तें मसूल हो गई। मजीद उस्ताज़ा 5 सितंबर तक दरख्वास्तें जमा करवा सकेंगे। सूबे भर में उस्ताज़ा के ऑनलाइन तबादलों की दरख्वास्तें 19 अगस्त से जमा करना शुरू की गई थी। अब तक 20,000 से ज़ायद उस्ताज़ा की ऑनलाइन दरख्वास्तें महकमा को मसूल हो चुकी। 30 अगस्त तक कुल 20,350 उस्ताज़ा ने तबादलों के लिए दरख्वास्तें दी। रूस के जजीरा नुमा इलाके का मशरका के मशरकी साहिल पर 5.9 शिद्दत का जल्जला आया, जिसकी वजह से हर तरफ खौफो हरास फैल गया। EMSC के मुताबिक जल्जला का मशरका के मशरकी साहिल पर 51 किलोमीटर गहराई में आया। अब तक जल्जले से किसी किस्म के जानी या माली नुकसान की इत्तला मौसूल नहीं हुई। लाहौर के इलाका फैसल टाउन में पुलिस मुकाबले के बाद 2 डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार, एक फरार। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार डाकू राहुल मसीह और अली रजा का ताल्लुक दीपालपुर से है। फुटबॉल की दुनिया के बेतहाज बादशाह रोनाल्डो ने यूट्यूब चैनल को गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल कर लिया गया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रोनाल्डो ने वीडियो शेयरिंग प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर 21 अगस्त को एंट्री देते ही कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। बाबा बुल्ले शाह के उर्स के तकरीबात के सिलसिले में कसूर की तमाम मतहत अदालतों में कल छुट्टी का ऐलान कर दिया गया। उर्स के मौके पर कसूर में मुकामी तातील के ऐलान के बाद लाहौर हाई कोर्ट ने कसूर की तमाम मतहत अदालतों में छुट्टी का ऐलान कर दिया। मुसलसल बारिशों के बायस रात गए तोदा एक मकान पर गिरने से 9 बच्चों समेत 12 अफराद जाँ बहक हो गए। पुलिस का कहना है कि जाँ बहक होने वालों में 9 बच्चे, 2 खवातीन और 1 मर्द शामिल हैं। अफसोसनाक वाकया देरे बाला में पातराक के इलाके मेदन में पेश आया, जहां बारिश और रात के अंधेरे के बायस इमदादी कार्रवाई में सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ा। यूक्रेन का F-16 लड़ाका त्यारा रूसी हमले को नाकाम बनाते हुए गिरकर तबाह हो गया, जिसकी तस्दीक यूक्रेन की फौज ने कर दी। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन ने जनरल स्टाफ ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर बयान में कहा कि F-16 रूस में अपने हदफ की तरफ बढ़ रहा था, इस दौरान गिर गया और पायलट भी हलाक हो गया। सऊदी वजारत हज की जानिब से पेचीदा अमराज में मुब्तला अफराद के लिए सफर हज पर पाबंदी लगा दी गई। सऊदी वजारत हज और उम्र की मजहबी अमूर को हज 2025 से मुताल्लिक जारी हेल्थ एडवाइजरी के मुताबिक मौसम सख्त की बिना पर मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार अफराद का सऊदी अरब दाखिला बंद होगा। 12 साल से कम उम्र बच्चों और हामला खवातीन को सफर हज की इजाज़त नहीं होगी। शहर का मौसम अबर आलूदा, गहरे काले बादल शहर पे छा गए। ठंडी हवाएं चलने से शहर का मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात की जानिब से 50% बारिश के इम्कान, शहर पे छाने वाले बादल वक्फे वक्फे से बरसेंगे। बलोचिस्तान के इलाके मच में सैलाब से गैस की पाइपलाइन बह गई, जिसके बाद कोयटा समेत कई इलाकों में गैस की फराहमी मुअत्तल हो गई। सुई सिदरन गैस कंपनी के तर्जुमान ने बताया कि मच में 18 इंच की गैस पाइपलाइन सैलाब से मुतासिर हुई। पाकिस्तान आज रात से अली अल सुबह के दौरान खतरनाक साइक्लोन तूफान की जिद में आने वाला है। पाकिस्तान के मेट डिपार्टमेंट और PGM ने खबरदार कर दिया, साइक्लोन आज सुबह से दोपहर तक किसी भी वक्त पाकिस्तान के साहिली इलाका पर लैंडफॉल कर सकता है। फलस्तीन के मगरबी किनारे में इसराइल की फौज के ऑपरेशन में असमालिक जहाद के अल-क़ुद्स ब्रिगेड का सरबराह शहीद हो गया। अरब मीडिया ने बताया कि तोलकरम में इसराइल की फौज के ऑपरेशन के दौरान इस्लामी जहाद के अस्करी विंग अल-क़ुद्स ब्रिगेड के सरबराह 26 साला मोहम्मद जावेर अबू शुजा समेत 18 फलस्तीनी शहीद हो गए।
वफाकी ब्यूरोक्रेट्स ने बड़े पैमाने पर तकरो तबादले कर दिए। नेशनल कोऑर्डिनेटर्स नेक्टा मोहम्मद ताहिर राय समेत मुतअद्दिद अफसरान को तब्दील कर दिया गया। एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की जानिब से जारी करदा मुख्तलिफ नोटिफिकेशंस के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने नेशनल कोऑर्डिनेशंस नेक्टा मोहम्मद ताहिर राय को ओहदे से हटाकर एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन में OSD बना दिया। इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी लाहौर कैंपस में इम्तिहानी अमले के लिए ट्रेनिंग सेशन हुआ। इम्तिहानी अमले को शकाफियत और पेशावराना दयानत से काम करने की तलकीन की गई। सेमेस्टर बहार 2024 के इम्तिहानी मरहले के लिए ट्रेनिंग सेशन का इनेकाद किया गया। रीजनल डायरेक्टर लाहौर कैंपस इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने इम्तिहानी अमले पर फराइज ईमानदारी से अंजाम देने पर जोर भी दिया। डेली रास्ता के नुमाइंदे मोहम्मद जैन के मुताबिक बहिरा आजी पंजाब मोहम्मद उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक RPO सरगोदा और GPO सरगोदा की हदायत पर DSP चौधरी फयाज अहमद खान हंजरा ने अवाम और पुलिस के दरमियान फासले कम करने के लिए खुली कचहरियों के जरिए अवाम के मिसाल मौके पर हल कराने में कोशिश की। इस सिलसिले में DSP सर्कल बहिरा ने थाना बहिरा में खुली कचहरी में ज़ेरे दफा 302 समेत दीगर मुकदमात की फौरी हल कराने की यकीन दहानी करवाई। मजीद आपको बताएंगे डेली रास्ता के नुमाइंदे नारोवाल से खसूसी अब्दुल हारिस की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ ड्रग कंट्रोलर्स पंजाब असर जमाल सलीमी की हदायत की रोशनी में नशा और गैर मयारी जाली अद्वियात के खिलाफ जिला भर में मकरूह धंधे में मुलविस तमाम कारोबारी अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। सेक्रेटरी ड्रग्स कंट्रोल्स अरफान नईम और ड्रग्स इंस्पेक्टर फहद रशीद, ड्रग्स इंस्पेक्टर शकरघर खसूसी टीमों ने जिला नारोवाल के मुताबिक मुकामात पर ड्रग्स एक्ट के तहत कार्रवाई करते हुए नशा और गैर मयारी और जाली अद्वियात की फरोख्त पर 3 मेडिकल स्टोर्स के चालान किए और इनके लाइसेंस की मनसूखी के लिए केसेस डिस्ट्रिक्ट ड्रग कंट्रोल कमेटी को भिजवा दिए। हेडलाइंस आपने जानी। मजीद तफसीलात के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.dailyrasta.com। देखते रहिए रास्ता, पढ़ते रहिए रास्ता।